अगर मूली का अधिक सेवन किया जाता है तो नुकसान देखने को मिलने लग जाते हैं। तो यह नुकसान क्या होते हैं, बढ़िया जानकारी देंगे। कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोनों न कर सकें तो एक अच्छा सा कमेंट करें। नंबर 1, थायराइड हार्मोन के उत्पादन में बाधा। नंबर 2, रक्त में शर्करा का स्तर ज्यादा कम हो जाता है। नंबर 3, गैस की समस्या। नंबर 4, आयरन की अधिकता। नंबर 5, शरीर में पानी की कमी। आदि सभी अधिक मात्रा में मूली का सेवन करने के कारण से होने वाले